एक विशाल बरगद के पेड़ के विशाल छत्र के नीचे कबूतर फड़फड़ाते हैं और गुटर घूं करते हैं। उनके पंख हवा में एक नरम सरसराहट करते हैं। कबूतर लगन से अनाज की तलाश करते हैं। उनकी छोटी आंखें उद्देश्य से चमकती हैं, क्योंकि वे बरगद के पेड़ के आलिंगन में लौटते हैं। मित्र, आज का अनाज बहुत अच्छा है। एक कबूतर चहचहाता है। एक कौवे को एक टुकड़ा देता है जो इंतजार कर रहा है। कौवा झूठी दोस्ती के मुखौटे में छिपा चालाकी से सिर हिलाता है। हाँ दोस्त, यह तुम्हारी मेहनत का फल है। अपनी आलस्य को आभार के मुखौटे के पीछे छिपाता है। बरगद के पेड़ के नीचे कबूतर कौवे की धोखेबाजी से अनजान अपनी दौलत साझा करते हैं। गांव के बरगद के विशाल छत्र के नीचे बारिश की पहली बूंदें गिरने लगती हैं। हर एक ठंडा जोरदार चुंबन। एक अकेली कबूतर अचानक हुई बारिश से पंख फड़फड़ाते हुए सूखे टहनियों को इकट्ठा करती है। उसकी हरकतें सहज प्रवृत्ति से प्रेरित होती हैं। पास ही एक कौवा बेकार जिज्ञासा से देखता है। उसकी काली आंखें एक चालाक गणना के साथ चमकती हैं, क्योंकि वह कबूतर के श्रम को देखता है। कौवे की आवाज बारिश की आवाज को चीरती है, एक मित्रवत अनुरोध के रूप में छिपा हुआ एक मांग। कबूतर, मुझे भी अपने घोंसले में जगह दो। कबूतर रुक जाती है। उसकी निगाहें वास्तविक दयालुता से नरम पड़ जाती हैं, क्योंकि वह जवाब देती है, जरूर दोस्त, अंदर आओ। बारिश तेज हो जाती है। दृश्य धुंधला हो जाता है, क्योंकि कौवा घोंसले की गर्मी और सुरक्षा की उम्मीद करता है। तूफान के बीच दो अकल्पनीय साथियों के बीच एक मौन समझौता बनता है। रात के आवरण में एक कौवा बेशर्मी से शांतिपूर्ण कबूतर के घोंसले पर हमला करता है। कौवा कबूतर के कीमती अनाज को छीन लेता है, बीजों को युद्ध की घोषणा की तरह बिखेर देता है। अब यह सब मेरा है, तुम कहीं और जाओ। कौवा कांव कांव करता है। उसकी जीत छोटी सी जगह में गूंजती है। निराश कबूतर कौवे को घूरता है। उसकी आंखों में टूटा हुआ विश्वास झलकता है। तुमने मुझे धोखा दिया, कौवा जवाब देता है। दोस्ती में सब कुछ जायज है। उसके शब्द एक कड़वा मजाक है, क्योंकि वह अपनी स्वार्थी जीत में आनंदित होता है। ऊंची शाखाओं में एक अकेला कबूतर एक नए पेड़ पर आता है। पत्तियों से छनकर धूप आ रही है। लगन से कबूतर घोंसला बुनना शुरू कर देता है, जो उसकी अपनी रचना का आश्रय है। चिड़िया पर शांत संतोष की भावना छा जाती है, जो पीछे छूटे उपद्रव के बिल्कुल विपरीत है। कबूतर हवा से कहता है, कड़ी मेहनत से मिली शांति की भावना, कड़ी मेहनत से मिली एकांत धोखे से बेहतर है। गुस्से से भरे तूफान के नीचे गांव का बरगद का पेड़ कराहता है। उसकी शाखाएं हवा में बेतहाशा फड़फड़ा रही हैं। एक अकेला कौवा बेतहाशा झूलती हुई टहनी से चिपका हुआ है, जिसके पंख लगातार बारिश से अस्त व्यस्त हैं। कौवे की कराहती चीख तूफान की दहाड़ में लगभग खो गई है। कबूतर, मेरी मदद करो। कौवे के दुख की गूंज, लेकिन कबूतर अब मेरी मदद नहीं कर सकता, त्यागा गया। कौवा अकेला तूफान का सामना करने के लिए छोड़ दिया जाता है, जो अलगाव और गलती के भार का एक स्पष्ट प्रतीक है।